Hello kids, today we are going to do the phonic sound of G. So let's begin it with an interesting story. पुनीत नाम की एक गर्ल थी। वह अपनी ग्रैंड मदर के साथ इवनिंग के टाइम गार्डन में गई। तो गार्डन में जब वो खेल रही थी, वहाँ खेलते खेलते उसे प्यास लगी। तो उसने अपनी ग्रैंड मदर से पानी मांगा। तो ग्रैंड मदर ने गिलास में डाल के गुनीत को पानी दिया। जब वो पानी पी रही थी तो बाद में वो पानी को गले में डाल के गर गर करने लगी। तो उसमें से कैसी आवाज निकली? ग ग। तो ग क्या है? जी की फोनिक साउंड। ग गुनीत, ग ग्रैंड मदर, ग गार्डन, ग गिलास। थैंक्स, हैव ए नाइस डे।